अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं फैसल यासीन, अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ। यारो आज ये हमारे पास आई है 125 91 मॉडल है। इंशाल्लाह इसको खोलते हैं और आप लोगों को भी दिखाते हैं, देखते हैं क्या पार्ट है इसके अंदर। इंशाल्लाह मायूस नहीं करेंगे आपको, बहुत कम बजट में बहुत अच्छा काम कर देंगे आपको। भाई यहाँ से निकलना है, यहाँ से देख रहे हैं आप, पिस्टन में ऑयल रिंगों से उठा दिया आपकी गाड़ी। पिस्टन जल जाएगा? पिस्टन जल नहीं जाएगा, पिस्टन ऑयल ऑयल चेक करें, गाड़ी में ऑयल है। ये रीज़न है ऑयल उठाने का। ये जो गैप आ रहा है ना, ये गैप नहीं होना चाहिए। अब मैं इसका बड़ा रिंग दिखाता हूँ आपको, बता दें इसी के साथ। तो मैं थोड़ा सा आगे कर देता हूँ। अब इसमें गैप देखें कितना सा है, आ रहा है ना सर। और इसमें गैप देखें कितना है, हो गया लूज। ये देखें है टाइट, ये कितना लूज है, ये कितना टाइट है। जाहिर सी बात है, जब ये लूज हो जाएगा तो पिस्टन से गाड़ी ऑयल उठाएगी नहीं उठाएगी। पहला फॉल्ट ये है। इसका ये दूसरा फॉल्ट है, जो आवाज़ आने का जो रीज़न है वो उनका नहीं है, वो इसकी कट गई है पुश रॉड। ये देख रहे हैं इसकी पुश रॉड, ये पुश रॉड इसकी ऐसी होती है, ठीक है। ये वाली पुश रॉड देंगे और ये यहाँ से कट जाएंगे। ठीक हो गया, दो फॉल्ट हो गए। तीसरा फॉल्ट इसके टैपेट पंजे पर मुझे डाउन हो रहा है हल्का हल्का, लेकिन ये मैं फिटिंग के बाद चेक करूँगा। इसका साउंड अगर मुझे फ़र्क नज़र आया तो मैं चेंज करूँगा, वरना तो चला दूँगा। और ये न्यू रिंग है, ठीक है। और ये ऑयल वाली रिंग है। गैप देख रहे हो, वो रुक ही नहीं रहा है यार, ठीक है। कितना लूज है, और ये न्यू है। हो गया टाइट। अब इस रिंग को देखें, जो रुक नहीं रहा। इसका गैप देखें कितना है, और बिल्कुल गैप नहीं। इसको करते हैं हम फिट। इंशाल्लाह ताला गाड़ी का धुआं भी बंद हो जाएगा, और जो साउंड का मसला था वो कुछ रॉड कटी हुई थी, ठीक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा, एक बंदे का कमेंट आया था मेरे पास कुछ दिन पहले, जो कह रहा था कि उस्ताद रिंगों की सेटिंग बताएं मेरे को। इससे पहले भी मैं एक दो वीडियो के अंदर रिंगों की सेटिंग आपको बता चुका हूँ, ठीक है। सबसे पहला ऑयल वाला रिंग, IN लिखा हुआ है, इसके बिल्कुल सेंटर में आएगा ऑयल वाला रिंग, ये इसकी बिल्कुल सीध में आ गया। दूसरा ऑयल वाला रिंग आएगा इससे मुखालिफ, इस सुराख की टाइमिंग पे। ये जो कोना है IN का बिल्कुल पिज्जा की तरह आएगा, ठीक हो गया। अब तीसरा रिंग इसके मुखालिफ आएगा, ठीक है। ये वाले दो रिंग मेन है पेट्रोल के, ये तीन ऑयल के। ये आ गया इधर, इस सुराख की टाइमिंग पे बिल्कुल कोने की सीट पे, और ये आ गया इस साइड पे। रिंग होगा कंप्लीट। इसको हम करते हैं फिट ऑयल।
कलर लाइट हो गया। आवाज आ रही है। प्रेशर कैसा है इसको हम करते हैं हैंड टू हैंड। इंजन जो बिठा रहा हूँ लाइन पिस्टन हो गया। ये हो गया कंप्लीट। अब हम करेंगे हेड पे। बस स्टॉप कर दो। तो फर्क तो नहीं आ रहा ना। सेम वैसी बन रही है ना। वही है। बड़ी वॉश और छोटी वॉश सिंग बिठा दूँ। अच्छा एक और तरीका भी है बाल बिठाने का, बहुत ईजी है। इसका कपड़े का पीस में इसके नीचे रखें, इसको पुश करें। उसके बाद आपने कोई भी हॉल वाला पाइप ले लेना छोटा सा, उसको कपड़े की ग्रिप देनी है ऐसा। सही है कैसा? वंस मोर ये आया। ना ही आपको कूलर की जरूरत पड़ेगी और ना ही आपको कहना पड़ेगा किसी मैकेनिक को यार ये तो बिठवा दो मुझे। जो कुछ रॉड थी उनकी टोपियाँ कट गई थी, आपको दिखाया था मैंने, देख लो। अब जैसे कि आपको पिलर गेज है नहीं, बगैर पिलर गेज के भी आप ये स्क्रू खुद बताएगा आपको मैंने कहाँ ब्रेक करना है। एफडी के अंदर जो है ना सिर्फ साइड प्ले होनी चाहिए, साइड प्ले के अलावा और प्ले कोई दूसरी होनी नहीं चाहिए, क्योंकि आपका रैपिड आवाज़ नहीं करेगा। चलो ये हेड सिलेंडर हो गया। अब हम इसमें डालेंगे ऑयल। चलो बिस्मिल्लाह पढ़ के किक मारो। जी भाईजान क्या कहेंगे आप? आ गई साउंड में गाड़ी? वही गाड़ी है जो शोर कर रही थी। जनाब ये वही गाड़ी है जो इतने शोर में थी। हाँ वालों बताओ गाड़ी का साउंड सुन के कैसा लगा आपको? यार साउंड तो पहले से बहुत अच्छा हो गया इसका, जो मैं लेकर आया था जिस कंडीशन में उससे अब बहुत बेहतर हो गई है। बाकी अभी चलाएंगे तो फैसल भाई पे भरोसा है, इंशाल्लाह अच्छा रिजल्ट आएगा। क्या कहना चाहेंगे हमारे काम के बारे में? बस यही कहना चाहेंगे फैसल भाई दिल से करने में आए तो फिर ये घरे को मिसाइल बना देंगे, और अगर ये मूड में ना हो तो ये आपके मिसाइल को गला कर देंगे। ठीक है जी, बड़ी मेहरबानी। माशाल्लाह इसी बात पे बात होती है ख़त्म। अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अगर हमारी वीडियो आप लोगों को आती है पसंद तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा और कमेंट में आपका कर सकते हैं।
कमेंट करते रहेंगे तो इंशाल्लाह ताला हमें भी पता लगता रहेगा, क्योंकि आप हमारी वीडियो देखते हैं और लाइक करते हैं। ठीक है जनाब, हमें दे इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।